सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर तुहाडा सब दा स्वागत है साडे चैनल पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री जिस विच अज मैं तुहानूं सिखा रही हाँ सुंड दी सब्जी बनाना। सुंड दी सब्जी पिछली बार काफ़ी डिमांड आ रही सी बट किसी रीजन करके मैं नहीं बना सकी। तो इस सर्दियाँ मैं तुहाडी पिछली जिहड़े सर्दियाँ की डिमांड से सारियां पूरे करांगी। तो सो अज देखो कि मैं सुंड दी सब्जी किस तरह बनावांगी। जिहड़ी सुंड हुंदी है ड्राई जिंजर हुंदी है। तो सुंड दी सब्जी बनाने वास्ते सानूं चाहीदा नमक मैं 1.5 चम्मच लवांगी। तुसीं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग वध या घट कर सकते हो। आधा चम्मच मैं हल्दी का लवांगी तो देगी मिर्च का भी आधा चम्मच लवांगी। यह कलर वास्ते है सिर्फ, तुसीं चाहो तो इन्हूं स्किप भी कर सकते हो। ये मैं 4 टमाटर लै रही हूँ। हरी मिर्च तुसीं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग वध या घट कर सकते हो। मैं थोड़ी हरी मिर्च लै रही हूँ तो 2 जोड़े मैं अदरक के पीस ले ने, तुसीं देख सकते हो किड्डी किड्डी गंढियां जी ने। तो धनिया है एक गार्निश करांगी, ये कुछ सब्जी के पा दूँगी, कुछ उत्तों की गार्निश करांगी। 4 प्याज ले रही है तो एक मैं वड्डी लसन की गंढी है वो छिल ली है। मसाले में मैं लवांगी तेज पत्ता, 2 तेज पत्ते ले रही हूँ। 4 मैं देगी मिर्च ले रही हूँ। आधा चम्मच मैं आमचूर का लिया। 1.5 चम्मच मैं सुंड का लिया जिन्होंने हिंदी सौंठ भी आते हैं, ड्राई जिंजर इंग्लिश आते हैं। 4 मैं लौंग लै रही हूँ। आधा चम्मच मैं जीरे का लिया तो मीट मसाले का MDH का मीट मसाला यूज़ कर रही हूँ मैं। तो अमूल का बटर यूज़ करांगे आपां। घ्यो है जड़ा देसी घ्यो ही मैं यूज़ करांगी और पानी है तरी बनाने वास्ते। साइड तो पहले मैं प्याज़ां नूं चॉप कर लांगी। चॉपर विच पावांगी मैं नाल प्याज़ां नूं। हुण मैं प्याज चॉप कर चुकी हूँ। हुण मैं टमाटर की प्यूरी बना लांगी। तुसीं कट के नहीं पाने में प्यूरी का यूज़ होएगा। चाहो तो मार्केट तो यूज़ ले आओ प्यूरी, चाहो तो फ्रैश टमाटर की प्यूरी यूज़ कर सकते हो। हुण मैं टमाटर की प्यूरी भी बना चुकी हूँ। हुण आ गई जिंजर गार्लिक की वारी। इन्हों मैं भी पिच पा दूँगी। इन्हों का भी असी पेस्ट तैयार करना है। हुण जिहड़ा पेस्ट बन के तैयार है। आग हुण बाल चुकी मैं। सारे तो पहले मैं फ्राई पैन चढ़ावांगी। ये जिहड़ी सुंड की सब्जी है ना, सुंड की सब्जी सर्दियों में जिहड़ी बजुर्गों वास्ते बहुत ज़्यादा अच्छी होंदी है। तो वैसे भी जनरली असी भी लोग भी खा सकते हैं, बच्चे भी खा सकते हैं। जिथे ठंड का ज़्यादा मौसम है, जिथे ठंड बहुत ज़्यादा पै रही है तो उत्थे तुसीं बना के खाओ तो तुहानूं बहुत फायदेमंद होएगी। तो इहदे नाल जिहड़ी ठंड नहीं लगती हैगी। एक जिहड़ी सब्जी है बहुत ज़्यादा गर्म होंदी है। सारे तो पहले मैं अज घ्यो पावांगी। देसी घ्यो विच ही बनेगी, दूसरे घ्यो विच बनाओगे तो इन्ना फायदा नहीं देगी ये सब्जी। देसी घ्यो विच ही बनानी है। देसी घ्यो पिघल रहा है तो वो मैं अमूल का बटर यूज़ कर रही हूँ। बाकी बटर भी अच्छे होंगे पर अमूल का जो बटर है उसका टेस्ट ही अलग होता है। इस करके तुसी भी अमूल का बटर ही यूज़ करना। जो मैं डायरैक्ट बटर यूज़ करांगी ना तो सड़ जाएगा। पहले मैं बटर के मेल्ट होने की वेट करांगी। सारे तो पहले मैं तेज पत्ता पावांगी, फिर 4 देगी मिर्च, 4 लौंग पावांगी, जीरा,
फिर नाल ही मैं सुंड पाउडर पा दांगी। सुंड नूं आपां घिओ विच भुन लैणा है। थोड़ी देर ही चलाना है, थोड़ी देर चलाने तो बाद हो जाएगी सुंड। फिर उस तो बाद आपां जिंजर गार्लिक ते हरी मिर्च का जो पेस्ट है वो पा देंगे। इन्हू उदों तक भुनना है ਜਦੋਂ तक कि ਇਹਦੀ ਵਧੀਆ ਜੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਉਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ। ਜਿਹੜੇ ਲੌਂਗ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਵੀ ਗਰਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਲੌਂਗ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਐਡ ਕਰਨੇ। ਜਦ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਸਟੈਪ ਟੂ ਸਟੈਪ ਮੈਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਕੁਝ ਇੱਕ ਵਿਊਅਰਸ ਦੇ ਫੋਨ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਂਗੂ ਸਬਜ਼ੀ ਬਣਾ ਕੇ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਚੀਜ਼ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਆਥੈਂਟਿਕ ਵੇ ਕੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਪਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਵਾਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਇੰਨੀ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਅਦਰਕ ਲਸਣ ਤੇ ਹਰੀ ਮਿਰਚ ਹੈ ਇਹ ਭੁੱਜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਪਿਆਜ਼ ਐਡ ਕਰ ਦਾਂਗੀ ਵਿੱਚ। ਪਿਆਜ਼ ਵੀ ਗੁਲਾਬੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟਮਾਟਰ ਦੀ ਪਿਊਰੀ ਐਡ ਕਰਾਂਗੀ। 4 ਟਮਾਟਰ ਨੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਾਲੇ ਐਡ ਕਰ ਦਾਂਗੀ। MDH ਦਾ ਮੀਟ ਮਸਾਲਾ ਐਡ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਮਚੂਰ ਪਾਊਡਰ ਐਡ ਕਰਾਂਗੀ। ਆਮਚੂਰ ਪਾਊਡਰ ਐਡ ਕਰਨ ਨਾਲ ਵਧੀਆ ਜਿਹੀ ਖਟਾਸ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਲਦੀ ਤਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਸਬਜ਼ੀ ਦੀ ਜਾਨ ਹੈ। आधा चम्मच मैं हल्दी ऐड करांगी ਤੇ ਸਬਜ਼ੀ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਕਲਰ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਅੱਧਾ ਚਮਚ ਮੈਂ ਦੇਗੀ ਮਿਰਚ ਦਾ ਯੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੀ। ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਸਕਿਪ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। 1.5 ਚਮਚ ਮੈਂ ਨਮਕ ਦਾ ਯੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੀ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਪੱਕਣ ਦਵਾਂਗੀ। ਟਮਾਟਰ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੱਕ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਘਿਓ ਛੱਡ ਦੇਣਗੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਸਬਜ਼ੀ ਦੇ ਪੱਕਣ ਦੀ ਵੇਟ ਕਰਾਂਗੀ ਮੈਂ। ਇਹ ਜੋ ਸਬਜ਼ੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦੀ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਉੜਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪੜੋਸ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਜਿਹੜੀ ਸੁੰਡ ਦੀ ਸਬਜ਼ੀ ਬਣਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਬਜ਼ੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਾਇਦੇ ਨੇ ਤੇ ਖਾਣ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੇਸਟੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਪਰਾਂਠੇ ਨਾਲ ਵੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸਿੰਪਲ ਖੁਸ਼ਕ ਰੋਟੀ ਨਾਲ ਵੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਨਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੁਲਚੇ ਨਾਲ ਵੀ, ਜੋ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਖਾਣਾ ਚਾਹੋ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। देख सकते हो कि साइडा तो हल्का हल्का टमाटर ने घ्यो छड़ना शुरू करता है। मतलब है कि जो टमाटर भी ने वो साडे विच पक चुके ने। हुण जिहड़ा बाकी होया बचा हुआ बटर सी वो भी मैं विच ऐड कर दांगी। मैं पहले इस करके नहीं ऐड किया, इहदा जिहड़ा अलग तो टेस्ट आएगा। हुण मैं इहनूं मेल्ट होण देवांगी। आ देखो किनारे किनारे घ्यो भी छड़ गया।
ਜਿਹੜੀ ਟਮਾਟਰ ਦੀ ਪਿਊਰੀ ਮੈਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾਈ ਸੀ ਉਹ ਪਿਊਰੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਪਾਇਆ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਵੀ ਪਾਣੀ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵਿੱਚ। ਤਰੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗਾੜੀ ਸਬਜ਼ੀ ਖਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਗਾੜੀ ਗਾੜੀ ਰੱਖ ਲੈਣਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਤਲੀ ਤਰੀ ਬਣਾ ਕੇ ਖਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਤਰੀ ਵੀ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਆ ਦੇਖੋ ਕਾਫੀ ਗਾੜੀ ਸਬਜ਼ੀ, मैं तरी बनावांगी क्योंकि मैं हमेशा ही तरी बनानी है जी। देख सकते हो इन्नी पतली मैं बनाती हूँ। तुम अपने हिसाब नाल पानी पा लेना, जिवें दी तुहानूं अच्छी लगे उवें दी तुसीं बना लेना। ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰਿੱਝਣ ਦਵਾਂਗੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਹੁਣ ਸਬਜ਼ੀ ਹੈ ਰਿੱਝਣ ਲੱਗ ਗਈ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਧਨੀਆ ਐਡ ਕਰਾਂਗੀ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਕਸ ਕਰ ਦਾਂਗੀ। कुछ एक लोग ने धनिया नहीं खाते, लेकिन धनिया खाना चाहिए, सेहत वास्ते और अखा वास्ते बहुत ज़्यादा वधिया हुंदा है। धनिया तो ही थोड़ा खाया करो पर खाया जरूर करो। सब्जी नूं चंगी तरह रिझण देवांगे, चंगी तरह रिझ जाएगी तां ही पक्केगी, एवें इहनूं उतारन दा कोई फायदा नहीं है। ठीक है, 10-15 मिनट चंगी तरह रिझण देना है। ज़्यादा चिट्टा चिट्टा जिहा उत्तों खत्म हो जाए ना तां ही लानी है सब्जी, कि पानी है, पानी भी आप कच्चा ऐड किया ना। हुण सब्जी बड़ी सोहनी खुशबू आ रही है, क्योंकि मेरे व्यूअर घरे ट्राई करते हैं। जिहड़ी चीज़ मैं जिवें दी बनानी है, जो घरे ट्राई करते हैं, जिन्नी क्वांटिटी मैं लैनी है उन्नी क्वांटिटी वो यूज़ करते हैं, तो वो कहते हैं कि चीज़ बहुत वधिया बनी है, कि बिल्कुल एवें लगता है कि जिवें तुसीं बनाई है ओहो जी चीज़ बनी है बिल्कुल, और खुशबू भी बहुत सोहनी आती है। उस पड़ोस में ही पूरा पता लग रहा होगा कि किधरे कोई सब्जी बनती पई है। खुशबू बहुत ज़्यादा टेस्टी आ रही है, बहुत टेस्टी आ रही है। तो वधिया सब्जी दे नाल ते भुख भी और वध जाती है। और वही सब्जी जिहड़ी गैस ते ना होके चुल्हे ते होए तो ਉਹਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋਨੇ ਤੇ ਸੁਹਾਗੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵੀਵਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਗੈਸ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਰ ਹੁਣ ਉਹ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਬਜ਼ੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੇਸਟ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਗੈਸ ਛੱਡ ਕੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਤੇ ਆ ਗਏ ਨੇ। ਤੇ गैस के तुहानूं दसदा गैस के फायदे भी है ने, गैस के नुकसान भी है ने। जिवें जिवें आपां एकदम काम करना है तो गैस तो बहुत ईजी है, गैस तो आपां ईजीली काम कर सकते। बस लाइटर लाया, रेगूलेटर ऑन किया और चलो जी काम शुरू करता। और चूल्हे में थोड़ी एवें है कि थोड़ी मेहनत है, चूल्हा पहले बालना पैंदा है, फिर असीं उत्ते काम करने, लकड़ा पहले बालांगे, गोहे विच बालांगे, फिर ही काम करना शुरू करांगे। पर जिहड़ी चूल्हा है ना, चूल्हे ते जिहड़ी पक्की हुई सब्जी है या रोटी है, दाल सब्जी है, वो खाण नाल जिहड़ी अपने गैस नहीं बनती हैगी। और जो आप बैठ के बनावांगे ना तो जिहड़ी पेट की जिहड़ी प्रॉब्लम है ना, जिवें कब्ज वगैरह हुंदी है, तो कोई भी प्रॉब्लम है वो दूर हो जाती है। पेट इकट्ठा आप खड़े खड़े बनावांगे तो वो बैक पेन की भी प्रॉब्लम रहिंदी है। तो लोग पहले बह के आटा गुंदते सी ते चक्की चलाते सी, चुल्हे ते रोटियां बनाते सी। इस चीज़ का बहुत फर्क पैंदा है। सो तुसी भी जिहड़े मेरे व्यूअर कुछ रह गए ने हजे तक भी गैस का यूज़ कर रहे हैं, एक बार चुल्हे का खाना बना के वेखो तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। बल्कि बंबई वर्गे शहरों में भी मेरे बहुत सारे व्यूअर ने जिहड़े कह रहे कि असीं चुल्हे ते खाना बनाना शुरू करता है। देख सकते हो कि हुण मेरी सब्जी जिहड़ी पक गई है, साइडां ते घ्यो भी आ गया और बड़ा सोहना लाल लाल रंग की सब्जी हो गई है। वेखो ने जी बड़ी टेस्टी लग रही है और खाने में तो वाकई टेस्टी होएगी।
हुण मैं सब्जी मेरी बन चुकी है और मैं इहनूं चुल्हे तो नीचे उतार रही हूँ। हुण मैं इहनूं प्रेजेंटेशन वास्ते कढ़ाई च पा रही हूँ। हुण मैं धनिया दे नाल इहनूं थोड़ा गार्निश कर दूंगी। जे तुहानूं मेरी वीडियो पसंद आई सोंढी दी सब्जी दी लाइक करो, शेयर करो, नाले कमेंट करो। कमेंट करके मैनूं जरूर दसना कि जो तुसीं सोंढी दी सब्जी घरे बनाई ते किस तरह दी बनी। ते ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ व्यूअर हाले तक मैंने व्यू ही दे रहे हैं, मैं उन्होंने दोबारा रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ तुम मेरे चैनल को जरूर सबसक्राइब करो, नाले बैल आइकन को प्रेस करो ताकि नवी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो लाइक का बटन मैं हर बार प्रेस करने वास्ते इस करके कहने क्योंकि लाइक का बटन प्रेस करोगे तो मेरी वीडियो आप पे आ जाती है। तो नाले शेयर करने वास्ते इस करके कहनी है कि ये मेरे सबसक्राइबर बढ़ते हैं। तो तुम फेसबुक पर भी मेरे नाल ऐड हो सकते हो, पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री के नाम तो ही मेरा फेसबुक पेज है। तो उत्ते तुसीं कमेंट भी कर सकते हो, मैसेंजर पर भी ऐड हो सकते हो। तो नाले मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी उहदे विच है, वही मेरा व्हाट्सएप नंबर है। थैंक यू। मेरे सरदार जी हुणे उठे ने। हेलो कुछ नहीं सारे नूं, हेलो।